हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज के इस वीडियो में। वीडियो को मत स्किप करिएगा ये वाली फ़ोन देख के, क्योंकि मैं इसी फ़ोन से बताऊंगा कि आप जियो फ़ोन में जो है कैसे अपने नाम की रिंगटोन बना सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री। उससे आपको कोई भी पैसा नहीं कटेगा। आप फ्री में अपने नाम की जो रिंगटोन है बना सकते हैं अपने जियो मोबाइल में। तो उसके लिए करना क्या है, आपको अपने जियो मोबाइल का डाटा ऑन करना है। और अगर आपके पास जियो फ़ोन है तो उस जियो फ़ोन में इंटरनेट ब्राउज़र तो होगा ही, तो सिंपली उस पर जाना है अपने इंटरनेट ब्राउज़र में। जैसा मैं इसमें करके दिखा रहा हूँ वैसा आपको अपने जियो के फ़ोन में करना है। उसके बाद यहाँ पे लिखना है FDMR पे क्लिक करना है अपने जियो फ़ोन में। दोस्तों सिंपली ऐसे अपने जियो फ़ोन में ऐसे ही क्लिक करना है। उसके बाद जो पहला हमको वेबसाइट मिलेगी उस पर हमको क्लिक कर देना है। और पहली वेबसाइट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ हमें इस तरह का इंटरफेस ओपन हो रहा है दोस्तों। और दोस्तों ऐसे थोड़ा स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे नीचे तक देख पा रहे हैं आप। यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे बहुत सारी रिंगटोन हैं। अगर आपको अपनी नाम की बनानी है तो रुकिए मैं बता रहा हूँ। इसको ऐसे स्क्रॉल करते रहना है और यहाँ पे आप अपने नेम का जो रिंगटोन है यहाँ पे सर्च कर सकते हैं। जो आपका नेम है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, जो गणेश नेम रिंगटोन है, सुनील नेम है, नरेंद्र नेम, भारत नेम, ऐसे देखिए बहुत से नाम हैं। तो आप यहाँ पे आके अपना नाम जो है सर्च कर सकते हैं। और मान लीजिए एक हमने ये सर्च किया मनोज नेम का, तो मनोज नेम पे करते हैं क्लिक दोस्तों। ऐसा आपको अपने जियो फ़ोन में क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए लिखा है मनोज जी प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये जो लिखा है मनोज जी प्लीज़ पिकअप फ़ोन। अगर इसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पे आइए, यहाँ डाउनलोड होगा। और यहाँ पे लिखा है कि डियर मनोज प्लीज़ पिकअप द फ़ोन। अगर इसको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे आइए। अगर आपको ये वाला करना है मनोज जी आपको फ़ोन आया है कृपया फ़ोन उठाइए, तो यहाँ से नीचे वाले पे क्लिक करिए। अगर आपको चाहिए मनोज खरपुड़े प्लीज़ रिसीव द कॉल आई एम वेटिंग फॉर योर आंसर, ये है तो यहाँ से डाउनलोड करिए। तो ऐसा है, आप यहाँ से बैक में आके यहाँ से जो नाम्स हैं यहाँ अपने नाम का रिंगटोन सर्च कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि ऐसे ही मैं जियो फ़ोन के बारे में भी बताता हूँ और भी बहुत सी वीडियोज़ बनाता रहता हूँ जो आपकी बड़े काम की है। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और कमेंट में लिख दीजिए कि नाइस ट्रिक या फिर नाइस इन्फॉर्मेशन। तो बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।